विधानसभा चोणों नूं लै के हलका खन्ना दे बूथ नंबर 65 दे विच मौजूद आ, जिथे अज शमशेर सिंह दुल्लों अपने परिवार समेत जिहड़ी कि वोट पाउण लई पहुंचे ने। शमशेर सिंह दुल्लों राज्यसभा मैंबर मौजूदा कांग्रेस पार्टी दे ने, उह अपनी परिवार समेत बीबी हरबंस कौर दुल्लों साबका MLA ने उह भी पहुंचे ने, ते उहनां दे बेटा और अपने पूरे परिवार समेत जिहड़े कि बूथ 65 नंबर बूथ ते जिहड़ी वोट पाउण लई पहुंचे ने। शमशेर सिंह दुल्लों नाल गलबात करदे आ, जो अज उहनां ने वोट पाई है की कहना चाहुंदे ने शमशेर सिंह दुल्लों, ते ਇਹ ਵੀ ਪੁੱਛਾਂਗੇ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਹੁਣ ਤੱਕ ਉਹ ਹਰੇਕ ਮੁੱਦੇ 'ਤੇ ਆਪਣੀ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਮੌਜੂਦਾ ਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਕਾਂਗਰਸ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਉਹਨੂੰ ਘੇਰਦੇ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੇ ਸੀਗੇ, ਅਤੇ ਸ਼ਮਸ਼ੇਰ ਸਿੰਘ ਦੁੱਲੋਂ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਦੁੱਲੋਂ ਸਾਹਿਬ ਸ਼ਮਸ਼ੇਰ ਸਿੰਘ ਦੁੱਲੋਂ ਜੀ ਵੋਟ ਪਾਈ ਹੈ ਕੀ ਕਹੋਗੇ? ਦੇਖੋ ਇਹ ਵੋਟ ਦਾ ਅਧਿਕਾਰ ਬੜੀਆਂ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਨਾਲ ਮਿਲਿਆ, ਔਰ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਖੁੱਲ੍ਹ ਕੇ ਨਿਕਲ ਕੇ ਘਰਾਂ 'ਚ ਬੈਠ ਕੇ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਦੇਖ ਰਿਹਾ ਕਿ ਪੋਲਿੰਗ 'ਤੇ ਲੋਕ ਆ ਨਹੀਂ ਰਹੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਪੀਲ ਕਰਾਂਗਾ ਕਿ ਵੋਟ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਮੁਸ਼ਕਲ ਨਾਲ ਮਿਲੀ ਹੈ, ਅਧਿਕਾਰ ਬਾਬਾ ਸਾਹਿਬ ਕੌਨਸਟੀਟਿਊਸ਼ਨ ਦੇ ਤਹਿਤ ਸਾਨੂੰ ਮਿਲੀ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਜਾਓ ਵੋਟਾਂ ਆਪਣੀਆਂ ਪਾਓ, ਚੰਗੇ ਉਮੀਦਵਾਰ ਲਿਆਓ ਤਾਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਫਿਊਚਰ ਆਪ ਕਹਿਣਾ, ਜੇ ਘਰ ਬੈਠ ਕੇ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਇਹ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਚੱਲਦੀ ਹੁੰਦੀ, ਵੋਟਾਂ ਪਾਉਣੀਆਂ ਚਾਹੀਦੀਆਂ। ਦੁੱਲੋ ਸਾਹਿਬ ਕੀ ਲੱਗਦਾ ਇਸ ਵਾਰ ਰੁਝਾਨ 5-4 ਪਾਰਟੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਮੇਨ ਨੇ ਮੁੱਖ ਮੁਕਾਬਲਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੀਆਂ ਨੇ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਇਸ ਵਾਰ ਲੋਕ ਕਿਹੜੀ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਬਹੁਮਤ ਦੇਣਗੇ? ਇਹ ਤਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਫੈਸਲਾ ਕਰਨਾ ਵੀ ਕਿਹੜੀ ਸਰਕਾਰ ਬਣਾਉਣੀ ਹੈ, ਚੰਗਾ ਮਾੜਾ ਤਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਆਪਣਾ ਮਾਸ ਬਣਾਉਂਦਾ, ਪਰ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਪੀਲ ਕਰੂੰਗਾ ਨਸ਼ੇ ਵੇਚਣ ਵਾਲੇ, ਸ਼ਰਾਬ ਦੀਆਂ ਫੈਕਟਰੀਆਂ ਚਲਾਉਣ ਵਾਲੇ, ਔਰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਖਜ਼ਾਨਾ ਲੁੱਟਿਆ, ਲੋਕਾਂ ਨਾਲ ਧੋਖਾ ਕੀਤਾ, ਵਾਅਦੇ ਕਰਕੇ ਪੂਰੇ ਨਹੀਂ ਕੀਤੇ, ਉਹ ਉਸੇ ਐਸੇ ਲੋਕਾਂ ਤੋਂ ਗੁਰੇਜ਼ ਕਰਨਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਪਾਰਟੀਆਂ ਤਾਂ ਸਾਰੀਆਂ ਇੱਕ ਦੂਏ ਤੋਂ ਵੱਧ ਕੇ ਪ੍ਰਲੋਭਨ ਦੇ ਰਹੀਆਂ, ਇੱਕ ਦੂਏ ਤੋਂ ਵੱਧ ਇੰਨੀਆਂ ਸਹੂਲਤਾਂ ਵੀ ਸਹੂਲਤਾਂ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਵਿੱਦਿਆ ਦਿਓ, ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਔਰ ਹੈਲਥ ਸਿਸਟਮ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਇੰਪਲਾਇਮੈਂਟ ਦੇਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ, ਇਹ ਮੁਫਤ ਦੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੇ ਕੇ ਨਿਕੰਮੇ ਬਣਾਉਣਾ ਹੈ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਇਹ ਵੋਟਰਾਂ ਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣਾ ਫਿਊਚਰ ਬਣਾਉਣਾ, ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਫਿਊਚਰ ਬਣਾ, ਚੰਗੇ ਬੰਦੇ ਅੱਗੇ ਲਿਆਉਣ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਭਲਾ ਕਰਨ ਵਾਲੇ, ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਫੈਸਲਾ ਚੰਗਾ ਹੋਵੇ। ਜਿਵੇਂ ਦਲ ਦੇ ਚਿਹਰਾ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਚਰਨਜੀਤ ਚੰਨੀ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਦਾਅ ਫਿਰ ਦੁਬਾਰਾ ਲਾਇਆ ਗਿਆ ਕਾਂਗਰਸ ਪਾਰਟੀ ਵੱਲੋਂ ਵੀ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਬਣਾਇਆ ਜਾਵੇ, ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਐਲਾਨ ਵੀ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਫਿਰ ਚਿਹਰਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ, ਇਹਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਕਿੱਦਾਂ ਦੇਖਦੇ ਹੋ? ਸ਼ਡਿਊਲ ਕਾਸਟ ਹੋਣਾ ਮੈਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਮੰਗ ਕਰਦਾ ਰਿਹਾ ਕਿ ਡੈਮੋਕ੍ਰੇਸੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੋਟੇਸ਼ਨ 'ਚ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਬਣਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਆ, ਕਦੇ ਕਿਸੇ ਜਾਤ ਦਾ ਬਣ ਜਾਵੇ, ਕਦੇ ਕਿਸੇ ਹਾਲਾਂਕਿ ਜਾਤ ਪਾਤ ਵੀ ਚੰਗਾ ਬੰਦਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਜਿਹੜਾ ਨੈਸ਼ਨਲਿਸਟ ਵੀ ਹੋਵੇ ਔਰ ਸ਼ਡਿਊਲ ਕਾਸਟ ਅੰਬੇਦਕਰ ਵੀ ਹੋਵੇ। ਸ਼ਡਿਊਲ ਕਾਸਟ ਹੋਣਾ ਹੋਰ ਗੱਲ, ਅੰਬੇਦਕਰ ਹੀ ਹੋਣਾ ਹੋਰ ਗੱਲ, ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣਾ ਪਿਛੋਕੜ ਨਾ ਭੁੱਲੇ, ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ ਬਣ ਲਏ। ਔਰ ਤਾਂ ਕਿ ਇਹ ਤਾਂ ਮੈਂ ਜ਼ਰੂਰ ਕਹਾਂਗਾ ਕਿ ਮੈਂ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਚਿਰ ਤੋਂ ਇਹ ਮੰਗ ਕਰਦਾ ਰਿਹਾ ਕਿ ਰੋਟੇਸ਼ਨ 'ਚ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਬਣਨ 'ਚ ਹਰ ਵਰਗ ਨੂੰ ਮੌਕਾ ਮਿਲਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਲੋਕ ਰਾਏ ਚੰਗਾ ਬੰਦਾ ਕਿਸੇ ਪਾਰਟੀ 'ਚ ਵੀ ਹੋਵੇ ਉਹ ਚੰਗੇ ਬੰਦੇ ਬਣਨੇ ਚਾਹੀਦੇ ਆ। ਚਰਨਜੀਤ ਚੰਨੀ ਦੇ 111 ਦਿਨ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਦਾਅਵੇ ਕੀਤੇ ਨੇ ਅਤੇ ਵਾਅਦੇ ਕੀਤੇ ਨੇ, ਉਹਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਸ਼ਮਸ਼ੇਰ ਸਿੰਘ ਦੁੱਲੋਂ ਕਿੱਦਾਂ ਦੇਖਦੇ ਨੇ? ਇਹ ਤਾਂ ਹੁਣ ਲੋਕ ਦੱਸਣਗੇ, ਮੈਂ ਮੇਰਾ ਨਜ਼ਰੀਆ ਹੋਰ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਫੈਸਲਾ ਕਰਨਾ, ਅੱਜ ਦੀ ਵੋਟਿੰਗ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਏਗਾ ਵੀ ਅਸੀਂ ਕਿੱਥੇ ਸਟੈਂਡ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਇੱਕ ਖੰਨਾ ਹਲਕਾ ਦੇ ਜੋ ਵਿਧਾਇਕ ਨੇ ਗੁਰਕੀਰ ਸਿੰਘ ਕੋਟਲੀ, ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਕਿਹਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਵੀ 1000 ਕਰੋੜ ਰੁਪਈਆ ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਖੰਨੇ ਨੂੰ ਲਿਆ ਕੇ ਦਿੱਤਾ ਵਾ, ਖੰਨੇ ਦਾ ਵਿਕਾਸ ਕਰਾਇਆ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਖੰਨੇ ਦਾ ਵਿਕਾਸ ਹੋਇਆ? ਦੇਖੋ ਇਹ ਸਵਾਲ ਹੈ ਵੀ ਇੱਥੇ ਨਸ਼ੇ ਦੀਆਂ ਫੈਕਟਰੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਚੱਲਦੀਆਂ ਰਹੀਆਂ ਉਹ ਕੌਣ ਚਲਾਉਂਦੇ ਨੇ? ਗੱਲ ਤਾਂ ਇਹ ਹੈ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਕਾਂਗਰਸ ਪਾਰਟੀ ਨਸ਼ਿਆਂ ਦਾ ਵਿਰੋਧ ਕਰਦੀ ਆ, ਦੂਸਰੇ ਪਾਸੇ ਇੱਥੇ ਫੈਕਟਰੀਆਂ ਚੱਲਦੀਆਂ 4-5 ਸਾਲ ਤੋਂ, 1000 ਕਰੋੜ ਦਾ ਚੂਨਾ ਲੱਗਿਆ, ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਨਸ਼ਾ ਪਿਆ, ਨਸ਼ੇ ਨਾਲ ਲੋਕ ਮਰੇ ਨੇ, ਉਹਦੇ ਲਈ ਕੌਣ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰ ਹੈ? ਉਹਨਾਂ ਲਈ ਜਿਹੜੇ MLA ਦੇ ਹਲਕਿਆਂ 'ਚ ਫੈਕਟਰੀਆਂ ਚੱਲਦੀਆਂ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਰਪ੍ਰਸਤੀ ਹੇਠੇ ਚੱਲਦੀਆਂ ਤੀਆਂ, ਕਿਉਂ ਚੱਲਦੀਆਂ ਤੀਆਂ? ਜੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਮਿਲੀ ਭਗਤ ਨੀਤੀ ਫਿਰ ਕਿਉਂ ਚੱਲਣ ਦਿੱਤੀਆਂ? ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਅਰੈਸਟ ਕਰਾਏ ਉਹ ਬੰਦੇ? ਅਜੇ ਤੱਕ ਕੋਈ ਨਾ ਕਿਸੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਖਿਲਾਫ਼ ਕਾਰਵਾਈ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ। ਕੀ ਲਾਸਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਵੋਟਰਾਂ ਨੂੰ ਜੋ ਅੱਜ ਮਤਦਾਨ ਦਾ ਦਿਨ ਆ, 20 ਤਰੀਕ ਆ, 10 ਮਾਰਚ ਨੂੰ ਨਤੀਜੇ ਆਉਣਗੇ ਇਸ ਮਾਮਲੇ ਇਹਦੇ ਚੋਣਾਂ ਦੇ, ਕਿੱਦਾਂ ਮੈਸੇਜ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ? ਦੇਖੋ ਮੈਂ ਜ਼ਰੂਰ ਕਹਾਂਗਾ ਅੱਜ ਦੇਖ ਰਿਹਾ ਕਿ ਲੋਕਾਂ 'ਚ ਕੋਈ ਇੰਨਾ ਚਾਅ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਰੁਝਾਨ ਨਹੀਂ ਹੈ
पोलिंग स्टेशन IASRS कंट्री स्कूल है, इतने कई पोलिंग स्टेशन है, लोग आ नहीं रहे। मैं तो बड़ी अफसोस की गल है भी क्यों नहीं आ रहे, आना चाहिए। ये वोट का अधिकार करवानी है, आजादी मिली है, वोट मिली है, नहीं तो डिक्टेटरशिप वोट पाने का अधिकार ही नहीं होता किसी को। इसलिए उन्होंने खुल के आना चाहिए, घर बैठ के नहीं गल चलती, अपना फ्यूचर आप बनाना है। जे चंगे लोगों चुन के लियाओगे तो पंजाब का फ्यूचर चंगा बनेगा। सो शमशेर सिंह दूलों जी ने गलबात की है, इन्होंने एक लोगों को अपील की है, इन्होंने कहा कि भी जो पंजाब के लोग ने वोट पाउन जरूर आने, पर उन्हें अफसोस भी जाहिर किया भी इतने जोड़े लोग ने 65 नंबर बूथ से जोड़े लोग घट आ रहे हैं वोट पाउन, पर उन्होंने घरों निकल के आ गए अपना मतदान करना चाहिए। सो हूँ वेखने वाली गल होगी इस बूथ से लोग किन्ने शाम तक जी वोटिंग की गिनती है किन्नी क हो जाएगी, ये हूँ उन्होंने समा दसेगा। मैं अवतार सिंह जाटीमन, तुम देख रहे हो अजीत वैब टीवी खन्ना। संयुक्त समाज मोर्चे के उम्मीदवार सुखवंत सिंह ढिल्लू अपने परिवार समेत AS कॉलेज 139 नंबर बूथ से अपनी वोट पाने लिए पहुंचे ने, तो उन्होंने गल कर लें की कहना चाहते हैं अज के जो उन्होंने वोट पाई है की कहोगे जी। सत श्रीकाल जी, प्रेस मीडिया का प्रशासन का जिन्हें भी जिम्मेवार सज्जन जिन्हों ड्यूटियां लगिया ने, मैं सारे का धन्यवाद करदा। जो अज इलैक्शन हो रही है बड़ी पीसफुल साड़ी प्रचार चोण प्रचार होया, पीसफुली अज इलैक्शन जी वोटिंग हो रही है। पढ़े लिखे लोग खन्ने दे सूझवान आ, क्योंकि बदलाव चाहते ने, बदलाव होगा, सो इस करके बहुत चंगा लग्या वोट पा के। अज मैं खन्ने का असली रजिस्टर्ड निवासी अज होया, जो मेरी वोट का होया मैंने मन बहुत खुशी हुई, अगे भी मैंने खुशियां मिलनगियां। मैं लोगों को अपील करदा कि तुसी लोकतंत्र का जिहड़ा अज सारे जिन्हें भी 18 साल तो बाद दे बच्चे आ बजुर्ग आ सब नूं लिया के वोटां पाओ, क्योंकि बहुत जरूरी आ। जे बदलाव चाहते हो तो वोट जरूरी आ, मेरी तो यही अपील आ खन्ने निवासियों को, बद चढ़ के पीसफुल किसी ना गर्म लड़न की लड़ नहीं, कुछ करन की लड़ नहीं, आपकी वोट का इस्तेमाल वधिया तरीके ना करो। जो थोड़े दिल च मन दे विच भावनावां आप दी भावनावां अज जिहड़ा गुस्सा अंदर मन दे विच अज कढ दो, इदों बाद मौका नहीं मिलना फिर पछताओगे। सो मेरा तो यही अपील आ भी अज अपनियां भावनावां नूं ऐन दिल दरिया नाल खोल के करो आपका वोट का इस्तेमाल। वाहिगुरू जी का खालसा, वाहिगुरू जी की फतह। चार पार्टियां बड़ियां ने जिहड़ियां तुहाडे मुकाबले दे विच ने, तुसीं चोण भी लड़ रहे हो संयुक्त समाज मोर्चे वल्लों, पहलां ढींसा ग्रुप नाल भी चलदे सीगे, की लगदा लोक फतवा देणगे? क्यों नहीं देणगे, फतवा तां देता लोकां ने, हुण की देणगे, हुण तां मशीनां दसणगियां वी किहनूं किन्ना किहनूं किन्ना। मैनूं तां फतवा मिलिया, बाकी सारिआं दी इंटरव्यू तुसीं करदे ही होवोगे, उहनां दे मक्खी नहीं उड़दी, आपां ऐन खुश रिलैक्स हो के आराम नाल 9 वजे उठे हां। मैं गनमैन ने भी अज कहा सी, मैं कहा आराम नाल आयो, कोई काली नहीं हैगी, उठ के तैयार हो के सीधा वोट पाउन आए हैं, बस माड़ा जिहा गेड़ा कढ़ांगे। लोग सियाने ने, अगे वाला जमाना थोड़ी आ, लोग तो सानू सवेरे टैलीफोन करके दसदे ने भी इदां नहीं इदां करो, इदां नहीं इदां करो। वो जिहड़े लीडर वाला ये उस भुलेखे च मांझे जाने आ ना सारे, कि ये लोगों नूं राय दिंदे आ। अज जमाना ये आ गया लोग लीडरां नूं राय दिंदे आ, सो इस करके सुनते नहीं लीडर की, तो लोगों ने माज देने। असं सुनते हाँ लोगों की रह, असी लोगों की रह नाल चलते हैं। एक आम आदमी भी आ कहते हैं भी असं आम आदमी हाँ, मैनू यह नहीं समझ आती, उन्होंने इन्नी गल कहते हैं, नहीं पता लगता आम आदमी माँ के पेट च 9 महीने बच्चा पैदा रह के पैदा होकर परवरिश करके बाबे नानक ने आशीर्वाद नाल इस दुनिया से आता। आम आदमी नहीं, बहुत वोदिया सुखा मनाइया जा खुशियां मनाइया जा, आम आदमी कितने आद उन्होंने पता नहीं ना। इस करके दिल्ली मॉडल आ जिहड़ा पंजाब दे विच ताही नहीं चलना, आम आदमी की लोड़ नहीं हैगी इत्थे। असी इत्थे बथेरे आ जिहड़े खेत मजदूर किसान, एकता जिंदाबाद। जिवें शमशेर सिंह दूलों ने राज्यसभा मैंबर ने, उन्होंने अज अपनी सरकार नूं फिर एक बार फिर घेरिया, खन्ना दे विच लॉकडाउन दे विच एक शराब फैक्टरी फड़ी गई थी, नकली शराब फैक्टरी, उस नूं लैके उन्होंने एक बड़ा
हमला किया कांग्रेस सरकार के उपर ही, कहते भी जो फैक्ट्री थी वह लोगों को वोट ना पाई जाए, इदा द उन्होंने गल्ला कही ने कि देख रहे सारा। देखो दुल्लों साहब बड़े सत्कारयोग ने, कांग्रेस के प्रधान रहे ने, राज्यसभा रहे ने, मिनिस्टर रहे ने, उन्होंने को चीज़ लुकी हुई है, एक्साइज महकमा रहा उन्होंने, उन्होंने पता नहीं भी कि लॉस होया कि नहीं खन्ने का पंजाब का। सो इस करके वो दुल्लों साहब ठीक है, दुल्लों साहब तो रोज़ ही कर रहे हैं जिन्ना भी कर रहे हैं, पर लोगों ने दुल्लों साहब तो ज़्यादा पहले ही नकार चुके ने। बबुआ चले गया, बबुआ अब भाग गया, जो यहाँ गुरकीर्त कोटली है ना मंत्री जी जहाँ के, वो अब यहाँ से चले गए, बबुआ भाग गया, लोगों ने उनको नकार दिया, अब उसकी बारी नहीं आएगी, उस ना अच्छे दिन आएंगे ना बबुआ की बारी आएगी, ना यहाँ आम आदमी पार्टी का कुछ होगा, ना जो चिट्टे वाला है वो तकड़ी वाला उसका भी नहीं कुछ बनेगा, जो बनेगा तो मंजे वाले का बनेगा, बाकी सारे मंजे के थले जाएंगे, ये तुम देख लियो रिजल्ट किदां दा आऊगा। सो धन्यवाद टिल्लू जी, सी इन्होंने गलबात की, इन्होंने दसिया कि भी जो रिजल्ट आने ये सारे मंजा जो चोन निशान है संयुक्त मोर्चे का वो हक में आने, ये हूँ 20 तरीक न पता लगेगा, जो 20 मार्च में नतीजे आने चोणों के उस पता लगेगा। मैं अवतार सिंह जांटीमान, तुम देख रहे हो अजीत बिब टीवी खन्ना। देश दुनिया दी ताज़ा खबरों के लिए हुणे प्ले स्टोर तो डाउनलोड करो पंजाब दी आवाज़ अजीत न्यूज़ ऐप। हुण तुहाडा अपना अजीत हर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के उत्ते उपलब्ध है। फेसबुक के उत्ते हुणे लाइक ते फॉलो करो अजीत दा ऑफिशियल पेज डेली अजीत, ते हाँ नाल ही दोस्तां नूं पेज लाइक करने लिए इनवाइट करना ना भुलना। इन्ना ही नहीं, हिंदी दे विच खबरां वास्ते लाइक ते फॉलो करो साडा फेसबुक पेज अजीत समाचार हिंदी। यूट्यूब दे उत्ते वीडियो खबरां देखण दे लई हुणे सबसक्राइब करो अजीत दा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल अजीत वैब टीवी। तुहाडा अपना अजीत हुण ट्विटर ते इंस्टाग्राम दे उत्ते भी उपलब्ध है। ट्विटर दे उत्ते खबरां दे लई फॉलो करो डेली अजीत ते इंस्टाग्राम दे उत्ते खबरां दे नाल नाल वीडियो देखण दे लई फॉलो करो ब्लू टिक वाला साडा ऑफिशियल चैनल डेली अजीत। इन्ना ही नहीं, अजीत दे वीडियो हुण तुसीं एप्पल टीवी दे उत्ते भी वेख सकदे हो, ते नाल ही अजीत अखबार दा डिजिटल एडिशन पढ़न दे लई डाउनलोड करो अजीत ई पेपर ऐप। तुहाडा अपना भरोसेयोग चैनल, तुहाडी अपनी आवाज़, पंजाब दी आवाज़ अजीत।